हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कोडेक्टस सिरप के बारे में। ये सिरप कब लेना चाहिए, कैसे काम करता है और इसके क्या नुकसान हो सकते हैं, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। कोडेक्टस सिरप एक कफ सिरप है जो खासकर सूखी खांसी और सर्दी जुकाम में इस्तेमाल किया जाता है। इसके तीन मुख्य दवाइयाँ होती हैं। पहली क्लोराफेनेरामाइन जो एलर्जी से राहत देती है, दूसरी डेक्स्ट्रोमेथोप्रेन जो खांसी को दबाती है और तीसरी फेनिलाफेरिन जो बंद नाक खोलने में मदद करती है। अब इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आपको सूखी खांसी है, गले में खराश है या नाक बंद है तो डॉक्टर की सलाह से इसे ले सकते हैं। ध्यान रखें, बलगम वाली खांसी में इसका इस्तेमाल ना करना चाहिए। कब नहीं लेना चाहिए? अगर आपको अस्थमा है, दिल की बीमारी है या हाई ब्लड प्रेशर है तो ये सिरप बिल्कुल ना लें। गर्भवती महिला और छोटे बच्चे भी इसे डॉक्टर की सलाह के बिना ना लें। और अगर आपको किसी भी घटक से एलर्जी है तो इसका इस्तेमाल ना करें। साइड इफ़ेक्ट, इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे नींद आना, सुस्ती महसूस होना, मतली उल्टी या पेट खराब होना, तेज़ धड़कन या चक्कर आना। अगर कोई गंभीर समस्या है तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। खुराक, आमतौर पर इसके दिन में 2 से 3 बार लिया जा सकता है, लेकिन डॉक्टर की सलाह के बिना भी नहीं लेना चाहिए। ओवरडोज बहुत खतरनाक हो सकती है। उम्मीद है आपको कोडेक्टस सिरप के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, हमने कोडेक्टस के सिरप के बारे में आपको पूरी डिटेल्स में बता दिया है। दोस्तों, आप हमारे चैनल पर जुड़े रहे और दोस्तों हमारी वीडियो को शेयर करें। और दोस्तों, हम और भी हेल्थ से जुड़ी वीडियो बनाते रहेंगे। आप हमारे चैनल पर बने रहें। और दोस्तों, आप ज़्यादा से ज़्यादा हमें सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। दोस्तों, अब मिलते हैं आपको हम अगली वीडियो में। हेल्थ से जुड़ी बारे में आपको बताते रहेंगे।